कैसे हो मेरे दोस्त? देखो, 6:47 हुई है सुबह की अभी। और हम पक्षियों को ये देने के लिए जाते हैं छत के ऊपर। देखते हैं, हमारे इंतजार करते हैं। देखो, पहले सुबह सुबह हम पक्षी के लिए थोड़ा गर्मी के कारण पानी डालते हैं। देखो, ये पक्षी हमारा इंतजार कर रहे हैं अभी। आप देख रहे हो ना, ये है विश्वास। देखो, अभी हम उसको कुछ ना कुछ खिलाते हैं। देखो, अभी सेव और ममड़े है, हम सुबह के खिलाते हैं उसको। कैसा काम है हमारा? अच्छा है काम।